नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं नीरज कुमार कैथल और आप देख रहे हैं एजुकेशन एक्सपीरियंस एक्सपो यूट्यूब चैनल। CHO एग्जाम के रिगार्डिंग आज का हमारा टॉपिक है वूपिंग कफ। CHO एग्जाम में वूपिंग कफ से पहले भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं और हमें उम्मीद है कि इस बार भी एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। आज के इस वीडियो को हम शॉर्ट एंड स्वीट में कवर करेंगे, ना ज्यादा डिटेल ना एक्सप्लेनेशन, टू द पॉइंट। सो लेट्स बिगिन आवर टुडेस वीडियो अबाउट वूपिंग कफ। वूपिंग कफ को आप पर्टुसिस या फिर 100 डे कफ के नाम से भी जानते हैं। हिंदी में आप इसे कुकर खांसी या काली खांसी के नाम से जानते हैं। पर्टुसिस डिजीज का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है बॉर्सेला पर्टुसिस। इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बन सकता है। कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म ऑफ द वूपिंग कफ डिजीज इज बॉर्सेला पर्टुसिस। बॉर्सेला पर्टुसिस, बॉर्सेला पर्टुसिस। अब हम बात करेंगे मोड ऑफ ट्रांसमिशन की। वूपिंग कफ फैलता कैसे है? इसे फैलने के यह ड्रॉपलेट और डायरेक्ट कांटेक्ट के द्वारा ट्रांसमिट होता है, फैलता है। नेक्स्ट है इंक्यूबेशन पीरियड। पर्टुसिस डिजीज का इंक्यूबेशन पीरियड होता है 7 से 14 दिन के बीच का। नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस की। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस यानी साइन एंड सिम्टम्स को पढ़ने के लिए हम पर्टुसिस डिजीज को 3 स्टेजेस में डिवाइड करते हैं। ये 3 स्टेजेस हैं, कैटरल स्टेज, पैरोक्सिस्मल स्टेज और कन्वल्सेंट स्टेज। सबसे पहले हम बात करेंगे कैटरल स्टेज ऑफ पर्टुसिस डिजीज की। पर्सन जब इन्फेक्ट होता है तो उसे सबसे पहले स्लाइट फीवर आएगा, हल्का बुखार आएगा, उसके साथ साथ लैक्राइमेशन होता है। लैक्राइमेशन का मतलब होता है लगातार आंसुओं का आना, फ्लो ऑफ टीयर्स। कोराइजा, कोराइजा कंडीशन भी आपको पर्टुसिस डिजीज में देखने को मिलेगी। इसमें होता है कि ड्यू टू कोल्ड इन्फ्लामेशन ऑफ द म्यूकस मेम्ब्रेन ऑफ नेजल कैविटी। नेजल कैविटी की म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर कोल्ड के कारण सूजन आ जाती है, इन्फ्लामेशन आ जाती है, तो इस कंडीशन को हम कोराइजा के नाम से जानते हैं। अब हम बात करते हैं सेकंड स्टेज की, जिसे हम पैरोक्सिस्मल स्टेज कहते हैं और ये काफी इंपॉर्टेंट स्टेज है, यहां से क्वेश्चन बन सकता है। इस स्टेज में क्या होता है, पर्सन को रीअकरिंग इंटेंस एपिसोड्स ऑफ कफिंग फॉलोड बाय डीप हाई पिच्ड इंस्पायरेशन। पेशेंट को लगातार खांसी आती है और खांसी आने के बाद वो एक लंबी सांस लेता है, हुप लेता है, डीप इंस्पिरेशन लेता है और इस वूप के कारण ही इस डिजीज को वूपिंग कफ का नाम दिया गया है। मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए कफिंग करके दिखाता हूं, जिससे आप समझ जाएंगे कि वूपिंग कफ एक्चुअली होता कैसे है। जो वूप की साउंड आ रही है, ऐसी ही साउंड आपको पर्टुसिस डिजीज के पेशेंट में ड्यूरिंग द कफिंग एपिसोड देखने को मिलेगी। इसी वूप के साउंड के कारण इसे वूपिंग कफ कहा जाता है। कि कन्वल्सेंट स्टेज, इस स्टेज में आपको क्या होगा, अप्रोक्सीमेटली 4 वीक्स आफ्टर ऑनसेट ऑफ डिजीज पेशेंट कन्वल्सेंट स्टेज में डिजीज शुरू होने के 4 हफ्ते बाद, लगभग 4 हफ्ते बाद आता है और कफिंग बिकम लेस फ्रीक्वेंट। इस स्टेज में आने पर पेशेंट की, पर्सन की जो कफिंग है वो कम हो जाती है, उसकी खांसी कम हो जाती है। इसमें स्लो रिकवरी बिगिंस, पेशेंट धीरे धीरे ठीक होने लगता है इस स्टेज में आने के बाद। वूपिंग कफ के द्वारा होने वाले कुछ इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन की, इट कैन कॉज सीरियस कॉम्प्लिकेशन। वूपिंग कफ कई बार डेडली कॉम्प्लिकेशंस को क्रिएट कर सकता है, यानी बच्चे की, पर्सन की मौत तक हो सकती है। एपनिया हो सकता है पर्टुसिस कंडीशन में। एपनिया का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ ब्रीथिंग। एक्सेस कफिंग के कारण रिब्स फ्रैक्चर हो सकती हैं। कफिंग के कारण जो एब्डोमिनल पर प्रेशर पड़ रहा है उसके कारण एब्डोमिनल हर्नियाज हो सकते हैं। निमोनिया कंडीशन हो सकती है।
ब्रोंकाइटिस हो सकती है। ब्रोंकाइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन ऑफ द ब्रोंकियल ट्यूब। अब हम पर्टुसिस डिजीज से कैसे बच सकते हैं या इसे कैसे रोका जा सकता है। पर्टुसिस से बचाव हेतु बचपन में डीपीटी वैक्सीन लगाया जाता था, डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनस वैक्सीन लगाया जाता था, जो कि आजकल पेंटावेलेंट वैक्सीन के नाम से आ रहा है। पेंटावेलेंट वैक्सीन में डीपीटी को इंक्लूड कर लिया गया है। इसके उपयोग से इम्यूनाइजेशन करके हम वूपिंग कफ या 100 डे कफ नामक बीमारी से बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, ऑल द बेस्ट।